अस्सलाम वालेकुम, मैं नौनी सिद्दीकी और आज हम बनाएंगे ये ज़बरदस्त सी ड्रिंक जो खांसी नज़ला ज़ुकाम के लिए बहुत ही ज़बरदस्त सी ड्रिंक है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें, वीडियो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब लाजमी किया करें। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसानी से ये ड्रिंक बन जाता है और बहुत ही मुफीद है, ख़ास तौर पर सर्दियों के लिए। तो चलिए चलकर इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। और ये बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही कम रेमेडीज़ में यूज़ की गई है और ये बहुत ही लाजवाब किस्म की है। तो यहाँ पे सबसे मैंने पहले लेना है एक पतीली। यहाँ पर मैं 2 बंदे के लिए ये बना रही हूँ, तो यहाँ पर मैं 3 कप पानी इस्तेमाल करूँगी ताकि ये जब ये पक जाए बहुत ही अच्छे से ये ड्रिंक ये कहवा। तो ये 3 कप पानी इस्तेमाल करूँगी ताकि 2 कप ये रह जाए। ये पानी जब उबाल आ जाए तो 1 इंच जितना आपने अदरक का इस्तेमाल करना है, 2 टुकड़े। और बहुत अच्छे से इसको जोश आने तक आपने बहुत अच्छे से इसमें उबाल आने देना है। साथ में जैसे ये बहुत अच्छे से 2-3 मिनट तक उबाल आ जाए तो ये दालचीनी की 2 स्टिक डाल रही हूँ मैं। इसको भी आपने पानी में बहुत अच्छे से बनाना है। कहवा तो हम वैसे पीते हैं, लेकिन आज इस तरह की कहवा ड्रिंक बनेगी कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी आपको लगेगी और खांसी और ज़ुकाम में बहुत ही मुफीद है। तो यहाँ पर मैंने 6 से 8 अदद इलायची ऐड की हैं, जिसकी खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त होती है। इसको जोश आने तक पकाएं और अड 6 से 8 अदद जो है मैंने लौंग के डाले हैं। इनको भी आपने बहुत अच्छा साथ में जोश दे देना है और बहुत ही अच्छा इसको आपने बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पे आपने इसको कुक करना है। सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से जोश देना है ताकि बहुत अच्छे से ये जो है अपनी तासीर इस पानी में छोड़ दे और इसका जायका जो है बहुत ही ज़बरदस्त हो जाए। और ये आप देख रहे हैं जिसको कह सकते हैं मलट्टी। इसको सबसे पहले आपने पानी से वॉश करना है, ये खुश्क होता है और इसका जायका ज़रा मीठा होता है। तो इस तरह से लंगड़ी की मदद से किसी हैवी चीज़ से आपने इसको थोड़ा सा कूट लेना है ताकि थोड़ा सा इस पे कट लग जाए। इसको ऐड करने के बाद जो है वाक़ई में ये जो जादुई काम करता है। मलट्ठी बहुत ज़्यादा मुफीद है नज़ला ज़ुकाम खांसी और सीने की जकड़न वगैरह के लिए। और याद रहे कि ये बच्चों को आपने हरगिज़ नहीं इस्तेमाल करवाना है, ये तकरीबन आपने बड़ी उम्र के लोगों को इस्तेमाल करवाना है। बच्चे इसका हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करें। ये बहुत ही आसान सी रेमेडी है, बच्चों की रेमेडी मैं आपसे शेयर करते हुए चलूँगी, लेकिन यहाँ पे बहुत अच्छे से ये हमारी पक चुकी है। अब आपने ले लेना है कोई सा भी एक कप चाय की प्याली, जिसमें मैं ऐड करी बहुत अच्छे से आपने ये छन्नी की मदद से इसको छान लेना है सारा। और ये बहुत अच्छी सी ड्रिंक बनकर तैयार हो जाती है, बहुत ही झटपट, कोई भी इसमें परेशानी नहीं है। 5 से 7 मिनट 10 मिनट के अंदर बहुत ही अच्छी कहवा ये ड्रिंक बनकर तैयार हो जाती है। तो आप देख सकते हैं मैंने सिर्फ 1 कप ही आपको इसमें दिखाया है, बाकी दूसरे कप में ऐड कर ले। और ये देखिए ये मेरे पास है शहद, किसी भी अच्छी कंपनी का आपने लेना है हनी। और शुगर के पेशेंट ये हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे, शुगर ये जो है शहद है, शहद के बगैर इस्तेमाल करें। ये आधा से 1 चम्मच आपने 1 कप ड्रिंक में इस्तेमाल करना है। उम्मीद करती हूँ ये ज़बरदस्त सी रेसिपी मेरी आपको पसंद आई होगी, ये कहवा और ये ड्रिंक। तो ये ज़बरदस्त सी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरा चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब लाजमी किया करें। इसी तरह की नेक्स्ट और अच्छी वीडियो के साथ फिर आपके साथ एक नई वीडियो शेयर करूँगी। तब तक के लिए आपने अपना रखना है बहुत सारा ख्याल और मुझे देना है इजाज़त। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।